गुप्ता इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से आप सभी का स्वागत है। मेरे पास मैं आपके लिए ऐसा प्रॉब्लम लेकर आया हूँ। ये ज़रा देखिए, ये है होम थिएटर, ठीक है। तो अभी इसमें करंट देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। यहाँ पे करंट देने के बाद आप आवाज़ सुन सकते हैं कि कैसा आवाज़ आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस बॉक्स को वापस खोल लूँगा, ठीक है। सबसे पहले इस बॉक्स को वापस खोलता हूँ। मैंने पहले से ही खोल कर रखा हुआ था। तो अभी ये खोलने के बाद इसका सबसे पहले मैं लाइन काट देता हूँ। ये कट गया, ठीक है। करने के बाद मैं सबसे पहले वोल्टेज इसका चेक करूँगा। ये देखिए, मैं ऐसे बता रहा हूँ, एक का प्रॉब्लम आता है या जब आपका कंडेंसर फट जाए तब आपका ऐसा प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। या आपका मतलब जैसे इसमें जो होता है 24 वोल्ट का, वो 24 वोल्ट से कम आए, ठीक है। मतलब 20 से कम अगर आए तब ऐसा प्रॉब्लम होता है, नहीं तो आईसी शॉर्ट हो जाता है तब ऐसा प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका वोल्टेज चेक करते हैं, ठीक है। तो अभी फिर से दोबारा लाइन दे देते हैं। यहाँ पे मीटर ये भी दिखा देते हैं आपको। यहाँ पे सबसे पहले जो है, यहाँ पे जो है मीटर पे सबसे पहले 20 वोल्ट पे सेट कर देता हूँ। करने के बाद मैं फिर से लाइट दे देता हूँ, ठीक है। अभी एक काम करते हैं, अभी बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है ना, तो एक काम करते हैं, इसका जो बेस का जो है स्पीकर का, उसका छुड़ा देते हैं, चूँकि हमारी आवाज़ आप तक अच्छी तरह से पहुँच जाए। सबसे पहले इसका हम वोल्टेज चेक करते हैं, जो कंडेंसर पर हमको आता है। यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे देखिए 14 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। देखिए दिख रहा है मीटर पे। अभी जब इसको अभी इसको थोड़ा सा सोल्डिंग करते हैं। अभी कर दिए। अब इसका थोड़ा वोल्टेज चेक करते हैं। अभी देखिए ये 12.45 हो गया है, ठीक है। और एक और कंडेंसर लगा होता है, उस पर चेक करते हैं। इस पे भी उतना ही आ रहा है। मीटर पे बढ़िया से दिखाइए, नहीं दिख रहा है। अरे मीटर में दिखाइए ना, मीटर देखिए। तो सबसे पहले अभी लाइन काट देता हूँ। तो वोल्टेज कम आने का कारण सबसे पहले पर ट्रांसफार्मर चेक करेंगे, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर मैं अभी चेक करता हूँ। यहाँ पे देखिए कंटिन्यूटी पे, यहाँ पे देखिए मीटर की तरफ दिखाइए, मीटर के तरफ, यहाँ पे प्लॉट की तरफ, ये ठीक है कंडेंसर, ठीक है। ये सॉरी, ये ट्रांसफार्मर ठीक है। अभी आईसी देखते हैं, ठीक है, कहीं आईसी फटा उटा तो नहीं है। अभी जब मैंने पलट कर देखा तो ठीक है, तो ये वाला आईसी जो है जल गया है, जो 20 वाला आईसी है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिख रहा है ना, ये जल गया है, ठीक है। ये आईसी जो है जल गया है, इसको हम चेंज करेंगे, ठीक है। अभी देखिए ये खोल लिया है। अभी इस आईसी का नट जो है खोलेंगे। यहाँ पर देखिए, जो मैंने जब आईसी निकाला तो देखिए कितनी बुरी तरह से ये जल गया है, ठीक है। अभी यहाँ पे जो है न्यू आईसी डालेंगे, ठीक है। और डालने के बाद फिर इसको देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे जो है ये आईसी है 2030 है, ठीक है। अभी दूसरा न्यू आईसी डालेंगे, जिसका नंबर होगा BC30 होगा, ठीक है। यहाँ पे दिख रहे हैं। बीडी जी थोड़ा मोबाइल दिखाइए। अभी इसमें न्यू आईसी डालेंगे। तो बनाई ना पहले, डालने से पहले थोड़ा सा इसको जो है फ्रेश कर लेंगे। हो गया, यहाँ पे देखिए मैंने इसको क्लीन कर लिया है, ठीक है। अभी इसमें 2030 आईसी इंस्टॉल करूँगा। मोबाइल पकड़िए थोड़ा सा। इसको थोड़ा सा बराबर कर लेते हैं ताकि बैठ जाए।
अभी ये चला गया है और इसके बाद नट जो है टाइट कर लेते हैं। ये जो है ये हो गया है। करने के बाद इसमें जो है सोल्डिंग कर देते हैं। इस आईसी में जो है सोल्डिंग कर लेते हैं। अब ये सोल्डिंग हो गया है, ठीक है। अब इसमें लाइन देते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। अभी जो है सॉल्व हो गया है। थोड़ा गाना बजाइए। अभी थोड़ा गाना बजाकर हम चेक करते हैं। अभी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, ठीक है। थोड़ा गाना बजाकर चेक करते हैं कि हमारा प्रॉब्लम जो है अच्छी तरह से सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। अभी गाना बजाइए थोड़ा सा फास्ट, जल्दी वीडियो लंबा हो जा रहा है। फुल आवाज़ कीजिए। कर रहे हैं पापा मम्मी के लिए तो यहाँ पे देखिए